स्पेस जो दिखने में बिल्कुल ब्लैक और खामोश नजर आती है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा है जो ना ही हम सोच सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिनको सुनने के बाद हर इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। HMTV की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, आज से करीब 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। ये स्पेस प्रोब वॉयेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। वॉयेजर 1 को एक ऐसे मिशन पर रवाना किया गया था जहां से इसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल कर रहा है और इस वक्त ये हमसे बहुत दूर हवा के अंधेरों में तैरता हुआ हमें हमारे सोलर सिस्टम और इस यूनिवर्स के बारे में मालूमात भेज रहा है। और स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के साइंटिस्ट को वॉयेजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े करने वाला था। जब इस सिग्नल को डिकोड किया गया तो इसमें एक ऐसी अजीबोगरीब आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने रिकॉर्ड की थी। हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में वो क्या चीज थी जिसकी आवाज ने साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए थे। ये आवाज अर्थ से करीब 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी और ये एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम भी नहीं ले रही थी। साइंसदानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन ये आवाज खत्म तो दूर की बात, पर ये कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते एक साल गुजरा, फिर दूसरा साल और फिर पूरे 3 सालों के बाद इस अजीबोगरीब आवाज की इंटेंसिटी में कुछ कमी देखी गई। ये आवाज वॉयेजर 1 के 44 सालों की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी जिसने साइंसदानों की नींदें उड़ा रखी थी। लेकिन इस आवाज के अलावा साइंसदानों को एक और चीज भी लगातार परेशान कर रही थी। जी हाँ, जिस पॉइंट पर वॉयेजर 1 ने पहली बार इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, पूरे 3 सालों के बाद वो इस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था। लेकिन फिर भी ये आवाज वैसी की वैसी ही थी। 160 करोड़ किलोमीटर मतलब ये डिस्टेंस इतना ही हुआ जितना जमीन से चांद तक के पूरे 4000 चक्कर लगाए जाएं। हालांकि इतने ज्यादा डिस्टेंस तक फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी? इसी बात ने बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंटिस्ट को चकरा कर रख दिया था। एक बात तो कन्फर्म थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई ना कोई ऐसी ताकत जरूर छुपी है जो इस आवाज की वजह बन रही है। लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये बात हकीकत है कि स्पेस में जाते साथ ही कानों पर किसी किस्म की भी कोई आवाज नहीं पड़ती। हत्ता कि अगर स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट्स के बिल्कुल बराबर में कोई धमाका ही क्यों ना हो जाए, वो धमाका दिखेगा तो सही, लेकिन इसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच सकेगी। आवाज जिसको हमारे कानों तक पहुंचने के लिए हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, ये दोनों चीजें ही स्पेस में मौजूद नहीं है। इसी वजह से स्पेस में किसी किस्म की भी आवाज ट्रैवल नहीं कर सकती। स्पेस में साउंड वेव ट्रैवल नहीं कर सकती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेस में बआसानी ट्रैवल कर सकती हैं। बेशक हमारे कान इन वेव्स को नहीं सुन सकते, लेकिन वॉयेजर 1 इन वेव्स को रिकॉर्ड करके हमें अर्थ तक भेजा ताकि हम इनको डीकोड करके सुन सके। यही वो अनोखी आवाजें थी जो वॉयेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंसदानों का कहना है कि ये आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स के ट्रैवल करने से आई होंगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर कुछ ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। वो कौन सी ताकतें हैं? इनकी एनर्जी आवाज क्यों रिलीज करती है? ये सोचने, समझने और जानने की काबिलियत हम इंसानों के पास अभी तक मौजूद नहीं है। वॉयेजर 1 अपने एंटीना से ये वेव्स कैप्चर करके इनको रेडियो सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ ट्रांसफर कर देता है। बेशक ये मैसेज लाइट की स्पीड से ट्रैवल करता है, फिर भी इसको अर्थ पर मौजूद नासा के एंटीनास तक पहुंचने में पूरे 21 घंटे लग जाते हैं। ये पहली बार नहीं था जब वॉयेजर 1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी थी। इससे पहले भी नासा स्पेस से कई अनोखी आवाजें रिकॉर्ड करने में कामयाब हो चुका है। 2007 में भी एक ऐसा वाकया हुआ था जिसने साइंसदानों को हैरत में डाल दिया था। रिसर्चर्स को स्पेस में कुछ ऐसे सिग्नल मिले जो किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं थे। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगी जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थी। ये आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि शायद कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वॉयेजर 1 पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। रिकॉर्ड होने वाली ये आवाजें, जिनको फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थी।
ये आवाजें सुनकर साइंसदानों को एक बात तो कन्फर्म हो गई कि हम जितना ज्यादा डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, हम इतना ज्यादा ही सवालों में उलझते जाएंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि ये रेडियो बर्स्ट ब्लैक होल में या फिर करोड़ों लाइट ईयर दूर किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती है। कई रिसर्चर्स का तो ये भी ख्याल है कि दूसरे प्लैनेट्स में एलियन हमसे बहुत ज्यादा एडवांस हैं और वो अपनी स्पेसशिप्स को इन रेडियो बर्स्ट के जरिए चार्ज करते हैं। शायद इनमें से चंद रेडियो बर्स्ट हमारे स्पेस प्रो से टकरा गए हों या सिर्फ इसके बराबर से गुजरे हों, लेकिन इस अजीब आवाज की असल हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं है। ये तो रही वो आवाजें जो नासा ने इंटरस्टेलर स्पेस से रिकॉर्ड की, लेकिन ऐसी अजीबोगरीब आवाजें रिकॉर्ड करने के लिए इतना दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा ने कई अनोखी और खौफनाक आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। वॉयेजर 2 जो नासा ने हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की रिसर्च के लिए लॉन्च किया था, इसने भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिन्होंने पूरी दुनिया को परेशानी में डाल रखा है। ये है जुपिटर का चांद जो गैनेमीड के नाम से जाना जाता है, और ये है इसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। साइंसदानों का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की है जिस तरह अर्थ के कई हिस्सों पर आसमान पर पोलर लाइट्स नजर आती है, इसी तरह सैटर्न, जुपिटर और गैनेमीड पर भी पोलर लाइट्स बनती हैं। और ये पॉसिबल है कि जो आवाज अभी आपने सुनी वो जुपिटर के मून गैनेमीड में पैदा होने वाली पोलर लाइट्स की कन्वर्टेड आवाज हो। अभी तक जो भी अजीब आवाजें आप सुन चुके हैं वो किसी और ने नहीं बल्कि नासा ने ऑफिशियली पब्लिश की हैं और इनमें कोई एडिटिंग नहीं की गई। सैटर्न जो हमारे सोलर सिस्टम का ही एक प्लैनेट है, नासा ने यहाँ से भी कुछ अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं। नासा का मानना है कि ये आवाज कैसिनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न से टकराने वाली रेडियो वेव्स को कन्वर्ट करके भेजी है, और ये भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट्स का ही नतीजा है। वॉयेजर 1 जो पिछले 44 सालों से लगातार हमें आउटर स्पेस की फोटोज और इंफॉर्मेशन फराहम कर रहा है। दुख की बात यह है कि अनकरीब हम इसको हमेशा हमेशा के लिए खोने वाले हैं। नासा का कहना है कि वॉयेजर 1 के पास सिर्फ इतनी पावर मौजूद है कि वो अगले 1 या 2 सालों तक हमसे कांटेक्ट में रह सकता है। इसके बाद हमारे पास सिर्फ इसकी ये फोटोज ही बाकी रह जाएंगी। उम्मीद है HM TV की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। ऐसी मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।